हेलो दोस्तों, अगर आप हमेशा खांसी से परेशान रहते हैं, हमेशा आपको कफ बना रहता है, गले में खिचखिच होता है, तो आज मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन बताने जा रही हूँ जिसको लेने के बाद खांसी हमेशा ही जाएगा और हमेशा जो आपको किसी भी चीज़ से एलर्जी हो जाता है वो भी नहीं होगा। तो मेडिसिन का नाम है बायो कॉम्बिनेशन 6 नंबर। और इसको लेना कैसे है दोस्तों? 6 टैबलेट दिन भर में 3 बार चूसना है और थोड़ा सा गर्म पानी पी लेना है, बस इतना ही। और आपका खांसी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। और कुछ भी पूछना है तो आप मैसेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।